इस वीडियो में दोस्तों आप देखेंगे किस तरह हम यमी से तंदूरी चिकन टिक्के बनाते हैं, वो भी मेरे स्टाइल में। इनको खाने के बाद आप ज़रूर कहेंगे ज़बरदस्त, ज़बरदस्त और ज़बरदस्त। ये बहुत ही आसान और डिलीशियस सी रेसिपी आप झटपट अपने घर में किसी भी दावत के लिए बना सकते हैं और अपने मेहमानों को ये तंदूरी चिकन टिक्का ज़रूर खिलाइएगा। चलें अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं और बनाते हैं ये तंदूरी चिकन रेसिपी मेरे स्टाइल में। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले जो हमने तंदूरी चिकन टिक्का बनाना है, उसके लिए मैंने 1 केजी चिकन ले लिया। इस चिकन को मैंने बारीक-बारीक काट लिया। ये देख सकते हैं आप, इसको मैंने बारीक-बारीक सा काट लिया। अब हम क्या करेंगे, इसको मैरिनेट करने के लिए इसका मसाला तैयार करेंगे। चलिए मसाला तैयार करते हैं इसका। यहाँ पे हमने एक बाउल ले लिया बड़ा, उसके अंदर 1 चम्मच के करीब मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगा। साथ में मैं इसके 4 चम्मच के करीब दही ऐड कर दूँगा। अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड कर दूँगा। उसमें 1 चम्मच के करीब ज़ीरा पाउडर, 1 चम्मच के करीब धनिया पाउडर, आधा चम्मच के करीब मैंने इसके अंदर फूड कलर ऐड कर दिया है, इससे बहुत अच्छा कलर आएगा। आधा चम्मच के करीब मैंने कश्मीरी लाल मिर्चें ऐड कर दी हैं। 1 चम्मच के करीब मैंने नमक ऐड कर दिया है। मैंने थोड़ी-सी हल्दी ऐड की है और साथ में 1 चम्मच के करीब टिक्का मसाला, इसको मैं इसमें ऐड कर दूँगा। देख सकते हैं मैंने इसके अंदर इसको ऐड कर दिया। अब मैं कुछ और मसाले इसमें ऐड करूँगा। ये मैंने लेमन का जूस निकाल लिया है 2 लेमन का, ये भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगा। साथ में मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगा ये सरसों का तेल है 1 चम्मच के करीब, वो ऐड कर दूँगा इसके अंदर। अब मैंने आधा चम्मच अजवाइन ली है, वो ऐड कर दूँगा। साथ में मैंने 1 चम्मच मेथी का लिया है मसाले का, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगा और आधा चम्मच काली मिर्चें। इनको ऐड करने के बाद मैं इनको अच्छे से अब जो मिक्स करूँगा। ये देखें, ये मसाला इसका मैं तैयार कर रहे हैं। अब मैं इसके अंदर कलर देने के लिए 1 चम्मच के करीब पेपरिका पाउडर भी ऐड कर दूँगा। ये मैंने ऐड कर दिया है, इससे अच्छा कलर आएगा। ये देखें, ये हमारा मसाला तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, ये जो चिकन है, तमाम अपनी चिकन को इस मसाले के अंदर इस तरह, ये जो हमने इसके ये बनाए हैं, उसको हम सारी चिकन को इसके अंदर ऐड कर देंगे। मैं आपको इसकी फाइनल शेप बना के दिखाता हूँ कि कैसा बना है हमारा मसाला। यहाँ पे आप देख सकते हैं तमाम मसाला मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया। इसको क्रिस्पी बनाने के लिए एक और चीज़ हम ऐड करेंगे, वो है बेकिंग सोडा। 1 चम्मच के करीब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। इससे हमारे जो तंदूरी चिकन है हमारा, ये बड़ा क्रिस्पी बनेगा। इसको भी हमें इसके ऊपर अच्छे से लगा देंगे और लगाने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि आपने इसको कम से कम 1 घंटे के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ओवरनाइट रख सकते हैं। मैं इसको तकरीबन 1 घंटे के लिए यहाँ पे मैरिनेशन के लिए रखता हूँ। मिलते हैं 1 घंटे बाद और ये बनाते हैं ज़बरदस्त सी तंदूरी चिकन। यहाँ पे चिकन तंदूरी टिक्का के लिए मैं चटनी बनाने जा रहा हूँ। ये चटनी आप ग्राइंडर के इस तरह एक जार ले लेंगे, उसके अंदर मैं ये 2 सल्ट मिर्चें ऐड कर दूँगा। ये लहसुन के कुछ 5 से 6 अदद लहसुन इसमें ऐड कर दूँगा और साबित लाल मिर्चें इसमें ऐड कर दूँगा और 1 चम्मच के करीब मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगा। साथ में मैं इसमें ऐड कर दूँगा आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच ज़ीरा मैं इसमें ऐड कर दूँगा। अब मैं क्या करूँगा, ये इमली वाला पानी है, ये मैं इसमें इमली डाल दूँगा। ये देखें, ये बेहतरीन सी ज़बरदस्त सी आपकी चटनी बनने जा रही है और थोड़ा-सा मैं इसके अंदर सब्ज़ धनिया ऐड कर दूँगा। अब आपने इसको ग्राइंड कर लेना है जूसर के अंदर और फाइनल शेप में आपको ग्राइंड करके दिखाता हूँ कि ये किस तरह बनी है हमारी ज़बरदस्त सी ये चटनी इस जार के अंदर बनने जा रही है। ये देख सकते हैं दोस्तों, तंदूरी चिकन टिक्की रेसिपी की हमारी ये चटनी बहुत ही ज़बरदस्त बन चुकी है। कुछ इस शेप में बनी है ये हमारी। यहाँ पे हमने एक पैन ले लिया है दोस्तों।
अब हम क्या करेंगे, जो चिकन हमने मैरिनेट करने के लिए रखा था उसको इसके अंदर डालते जाएंगे। मैंने यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ है इसको, आपने भी इसको मीडियम फ्लेम के ऊपर इस तरह पकाना है इसको। ये देखें, फ्लेम को हाई नहीं रखना आपने, मीडियम फ्लेम के ऊपर आपने पकाना है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा मसाला बच गया है इसको इसके ऊपर अच्छे से लगा देंगे, तमाम मसाले को पूरे चिकन के ऊपर। ये हमारे बाउल के अंदर जो मसाला बचा हुआ है, मैं उसको पूरे चिकन के अंदर इस तरह अच्छे से लगा दूंगा। और फ्लेम को आपने मीडियम पे रखना है, हाई फ्लेम नहीं करना। मीडियम फ्लेम के ऊपर एक साइड पे आपने इनको इस साइड पे 3 से 4 मिनट तक पकाना है। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आने लग गई है ये चिकन तंदूरी टिक्का रेसिपी की हमारी। अब हम क्या करेंगे, 4 मिनट गुजर चुके हैं तो साइड को इसकी चेंज कर देंगे। ये देखें, ये देख सकते हैं आप, ये इसने कलर चेंज कर दिया। इसी तरह तमाम साइड को चेंज कर देंगे और 4 मिनट तक हम इनको दूसरी साइड पे अब पकने देंगे। मिलते हैं 4 मिनट बाद। यहाँ पे अब 4 मिनट गुजर चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, दोबारा इसकी साइड्स को पलट लेंगे। तमाम साइड्स को इस तरह पलटने के बाद ये देखें, इनको इसको भी पलट लेंगे। तमाम को इस तरह करने के बाद बहुत ही ज़बरदस्त सा फ्लेवर आ रहा है इनका, अब खुशबू आ रही है इनकी। अब मैं क्या करूँगा दोस्तों, इसको अब 15 से 20 मिनट के लिए लो फ्लेम के ऊपर, अभी मैंने पहले मीडियम रखा हुआ था, अब लो फ्लेम के ऊपर 15 से 20 मिनट तक आपने ढक्कन लगा के इनको पकने देना। मिलते हैं 15 से 20 मिनट बाद। यहाँ पे दोस्तों 20 मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन हटाएंगे और देखेंगे इस तरह ये बने हैं हमारे टिक्के। देख सकते हैं बहुत ही जबरदस्त और जूसी टाइप ये बन चुके हैं हमारे टिक्के। ये देखिए दोस्तों, जबरदस्त तरीके से ये गल चुके हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो के साथ अपनी, और बनाएंगे एक डिलीशियस सी रेसिपी आपके लिए। तब तक के लिए थैंक यू।